स्वागत है आप सभी का उषाज वर्ड्स किचन में। ये देखिए, आज हमने बनाया है हल्दी का दूध। हल्दी का दूध आप सब जानते होंगे कि हल्दी के दूध में कितने सारे बेनिफिट्स होते हैं। हल्दी का दूध हर दर्द की दवा है। हल्दी का दूध हर जुकाम की दवा है। हमें क्या करना है, 1 सिप जितना पानी लेना है, उसमें सिर्फ 2 पिंच 2 चुटकी जितनी हल्दी डालनी है और बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद में आपको उसमें जितना, जैसे कि मेरे को यहाँ पर 1 कप ही दूध चाहिए था तो मैंने उसमें 1 कप दूध ऐड कर दिया और ½ टीस्पून शुगर ऐड कर दिया। तो ये हमारा जुकाम का काम करेगा। अगर इसी दूध के अंदर हम 1 चम्मच घी ऐड कर देंगे तो ये हमारे हर दर्द का इलाज करेगा। लेकिन अभी मैंने इसे जुकाम के लिए बनाया है। सो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और मुझे ये बताइएगा कि आपको मेरा ये तरीका कैसा लगा।